वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। और आज हम हैं हर्षिल में और इसके बाद हम जाएंगे कौन से गांव में, एक गांव है जहां पर गंगोत्री माता की डोली आती है मुखबा में। सो मैं आपको यहाँ का व्यू दिखा देती हूँ। स्टार्टिंग का व्लॉग तो मैं बना नहीं पाई और मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ का नज़ारा। यू कैन सी द माउंटेन्स। सो फ्रेंड्स, ये हैं हसीन वादियाँ। अगर आपको यहाँ पर आना है तो कांटेक्ट मी। हम आए हैं हर्षिल किचन रेस्टोरेंट में। कल रात को भी हम यहाँ पर आए थे डिनर करने, बट उसका ब्लॉग बनाना मैं भूल गई फ्रेंड्स। सो अभी हम ब्रेकफास्ट करने आए हैं और चलो मैं आपको एक चीज़ दिखाती हूँ। हम यू कैन सी। आपने सेब देखे हैं, बट आपने कभी ज़मीनों में सेब देखे हैं? और ये सेब का पेड़ है, इसमें काफ़ी सारे सेब भी हैं। बहुत प्यारा है भाई, यहाँ पर बहुत प्यारा है। तो हमें फॉलो करें, सब्सक्राइब करें मेरा चैनल और लाइक करें। ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों और फैमिली के साथ। इसके आगे बने रहे मेरे ब्लॉग में। Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. ठीक है अंकल, बाय। ठीक है ठीक है। Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on